तो गाइस देखो फाइनली वहाँ पे चिड़िया फंसा हुआ था, जो कि अभी तुरंत जस्ट मुझे पता चला, तो मैंने उसको बाहर निकाल लिया। आप लोग को मैं दिखाता हूँ। देखो ये पूरा मतलब लट्ठे में चिपक गई थी। देखो पैर में भी इसका लट्ठा लगा हुआ है। तो मैं और मेरा भाई देखो दोनों मिल के इसको अभी अच्छे से इसको रिलीज़ कर देते हैं। देखो पूरा चिपका हुआ है पैर में इसका लट्ठा। देखो दिख रहा है आप लोग को? देखो पूरा ये गम है, मेरे हाथ में भी चिपक रहा है ये देखो। लो देखें, इसको भी अच्छे से रिलीज़ कर देते हैं। कितना तगड़ा है बताओ। देखो है ना, लट्ठा है ना, देखो देखो ये फाइनली उड़ रही है।